कि पहाड़ों से एक आवाज आई थी। एक कहानी दादी ने सुनाई थी। एक परी रहती थी बादलों में, एक लड़का गिना जाता था पागलों में। कहता था बादलों से कोई आने वाला है, जमीन पर उतरकर मेरी सांसों में समाने वाला है। उसे बिना देखे इजहार करता हूँ। कहता था मैं उसे खुद से भी ज्यादा प्यार करता हूँ। इतना सब कुछ सुनकर परी ने जमीन पे आने की ठान ली। माँ ने रोका, बाबा ने समझाया, पर किसी की एक ना मानी। रात का वक्त था, चारों तरफ अंधेरा था। रोशनी के नाम पर बस चांद का बसेरा था। अब चांद से याद आएगा, चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ सकती है जब उतरकर वो मेरी छत पर आएगी। तो कहानी ने नया मोड़ दिया। परी ने प्यार की खातिर ख्वाबों से रिश्ता तोड़ ली। कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही, मेरे सामने कौन खड़ा है, कुछ बोलता क्यों नहीं, इस तरह चुप्पी साधे मौन क्यों खड़ा है। फिर उसने कहा, माँ बाबा घर बार सब छोड़ दिए मैंने, बहुत ख्वाब सजाए थे मैंने, काफी ऊंचा उड़ना था, सब तोड़ दिए मैंने। आज से मेरी किस्मत की ताले की चाबी तुम हो, मेरी बेचैन सी धड़कन की बेताबी तुम हो। मेरा सुख दुख हंसना रोना सब तुम पर निर्भर करता है। चेहरे की खिलखिलाहट हो या पल के भिगोना सब तुम पर निर्भर करता है। उसके बाद दुनिया बदली, वक्त बदला, बदला ये संसार सारा। प्यार की कसमें वादे झूठे निकले, झूठे निकला प्यार सारा। अब मोहब्बत से नहीं, उसे गालियों से पुकारता हूँ। गालियों से बस नहीं चलता तो कभी हाथों से मारता हूँ। दर्द में कराती रोती बिलखती किसी पुकारती हो। अफसोस होता है अपने फैसले पर जब भी शीशे में खुद को निहारती हो। मेरी इस नज्म को सुनकर मोहब्बत से इंसाफ कर देना। गलतियां इंसान से ही होती हैं, तो मुस्कुराकर माफ कर देना। एक चोट दिल पर गहरी लगा गई, मानो मौत की सजा सुना गई। ये जख्म अब कभी भरेगा नहीं, दिल चाहकर भी किसी से प्यार करेगा नहीं। हाँ, तेरे जाने से दुनिया बेगानी लगती है, मेरी दास्तान सुनने वालों को फकत एक कहानी लगती है। जख्म अब भी ताजा है, गहरा है और रहेगा हमेशा। देखने वालों को तो मेरी चोट भी पुरानी लगती है। ऐसा कोई दिन, कोई वक्त, कोई पल नहीं जाता जिसमें मुझे तेरा ख्याल नहीं आता। नींद से जैसे कोई दुश्मनी सी हो गई है, सीने में सांसों की कमी सी हो गई है। अब कोई और छुएगा तो ये सोचकर पल पल मरता रहता हूँ। नज़में लिखता हूँ, रोज़ रात भर पढ़ता रहता हूँ। अगर कभी मेरी यादों से तेरी आज़ादी हो जाए, अगर किसी और के साथ तेरी शादी हो जाए, तो हो सके तो मुझे मेरे एक्स का दाम देना, अपने बेटे को मेरा नाम देना।